राहुल, मैं आखिरी बार कह रही हूँ, तुम मेरी बात मानोगे या नहीं? अरे हाँ बोलो ना बोलो। मेरा भाई चिंटू अभी नया नया फ्री फायर में आया है, तो मैं चाहती हूँ तुम मेरे भाई को गेम सिखा दो। अरे आरोही तू टेंशन क्यों ले रही है, अगला ग्रैंड मास्टर चिंटू ही बनेगा, मैं सिखाऊंगा इसे गेम। चलो। और भाई चिंटू कितने टाइम से गेम खेल रहा है तू? भैया 3 दिन से। सिर्फ 3 दिन? हम दोनों 4 साल से गेम खेल रहे हैं, एक एक चीज पता है गेम का। बस तू हमारा बात मानना, तुझे प्रो बन। इसकी माँ का M2B। चिंटू अच्छे बच्चे, ये गन मुझे दे दो, M2B नाम से होगा, बकवास गन मुझे दे दो। नहीं भैया, मुझे ये लंबा वाला गन पसंद है, मैं नहीं दूंगा। अबे ओ बुर्ज खलीफा की नाजायज औलाद, देख चिंटू ये लंबा वाला गन अलग टाइप का, जो चलाता गोली वापस आके उसी को ही लगता है। सच में क्या? गोली मुझे लगेगी? हाँ भाई सच में। ये ले लो आप लंबा वाला गन। और ये तेरा पीठ में झोला लटक रहा है ना, बिल्कुल बकवास है भाई, तेरा वजन बढ़ेगा, तू इसकी वजह से दौड़ भी नहीं पाएगा, फेंको इसे। अच्छा ठीक है, मैं अपना लूट छुपा के आपको ये झोला ला देता हूँ। गिरा दिया क्या? आ जाओ पीछे से आ जाओ। अबे जाए, गिरा दिया, जल्दी। वेरी गुड बॉय। अरे वो आपका दोस्त कहाँ गया? वो तो तेरा लूट, आई मीन उसकी मम्मी ने टॉयलेट साफ करने के लिए बुलाई, वो ऑफलाइन चला गया। जैन भाई मेरे हिस्से का गुलवाल दे देना।